हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल सब स्टेशन। जैसा आप देख सकते हैं मेरे पास अभी इंजीनियर दुष्यंत कुमार सर की जो बुक है जिसके अंदर आपको वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे, दैट इज़ ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स, वो मैंने अभी ऑर्डर की है और उसके मैं आपके सामने अभी अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। सो देखते हैं क्या मिलता है हमें। फॉर दोज वो डोंट नो, ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स ये एक बुक है बेसिकली फॉर ऑर्गेनिक के लिए है। 11+12 की ये पूरी ऑर्गेनिक को कवर करता है और साथ के साथ जो नीट जैसी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स है उसके लिए भी ये जो है काफ़ी एक सक्सेसफुल और यूज़फुल बुक है। इसके रिव्यूज़ अगर आप पढ़ेंगे फ्लिपकार्ट पे या फिर अमेज़ोन पे तो काफ़ी बढ़िया रिव्यूज़ है और ये बुक भी जो है मेरे फ्रेंड ने भी मुझे रिकमेंड की थी। सो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ। सो जैसा आप देख सकते हैं दिस इज़ ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स। यहाँ पे हमारे सामने ये बुक और दिस इज़ द इंडियाज़ फर्स्ट बुक कंटेनिंग वीडियो लेक्चर्स एंड ये कुछ क्यूरी वगैरह अगर आपको है बुक से या फिर डीवीडी से रिलेटेड तो आप इनको कांटेक्ट या फिर व्हाट्सअप कर सकते। सो दिस इज़ द बुक ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स। आपने यूट्यूब पे भी अगर कोई वीडियोस वगैरह देखे होंगे दुष्यंत सर के, तो अलग ही स्टाइल है उनका पढ़ाने का और ही इज़ एक्सीलेंट टीचर ऑफ केमिस्ट्री, पूरी केमिस्ट्री के बहुत बढ़िया, और फिज़िक्स भी पढ़ा लेते। ऑफ कोर्स ही इज़ एन इंजीनियर। ये रही बुक ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स। ये डीवीडीज़ इसको हम बाद में देखेंगे, पहले बुक को चेक करते। तो ये दो पार्ट्स में आती है। ये पहला पार्ट जिसके अंदर पूरी जीओसी को जो है एक्सप्लेन किया गया है, मतलब सारी जो बेसिस है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए जो आपको रिक्वायर्ड है, नॉमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म, इफेक्ट्स, और उसके बाद थोड़ा सा मेथड ऑफ प्योरीफिकेशन और रिएक्शन मैकेनिज्म। दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, यू मस्ट अंडरस्टैंड। ये रही ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, आइसोमेरिज्म, हाइब्रिडाइजेशन, सारी चीज़ें इसमें गिवन है जैसा आप देख सकते हैं इंडेक्स में सारे चैप्टर्स। और इस चैप्टर में जो जो गिवन है वो दुष्यंत सर एग्जैक्ट जो है अपने वीडियो लेक्चर्स में एक्सप्लेन करके बताते हैं। सो दैट इज़ अगेन वेरी वेरी हेल्पफुल। तो ये रहा पहला लेक्चर फर्स्ट, जो कि इंट्रोडक्शन है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, सम बेसिक प्रिंसिपल्स एंड टेक्निक्स। उसके बाद ये सारे बेसिक सारी चीज़ें जैसे होमोसाइक्लिक, एरोमेटिक, हेट्रोसाइक्लिक, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, न्यू, एवरीथिंग इज़ गिवन। सारी चीज़ें ये आपको पहली बुक में जो पूरी बेसिस रिक्वायर्ड होती है ऑर्गेनिक के लिए ये। और फिर इस बुक का जो सेकंड पार्ट है ये रहे दुष्यंत सर हमारे बीटेक आईआईटी रुड़की से। और इस बुक का जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर सारे जो ऑर्गेनिक के मेन टॉपिक्स है, हाइड्रोकार्बन से लेके आपके केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, बायोमोलिक्यूल्स तक सारी चीज़ें इसमें गिवन है। इसमें भी सेम आपको जो भी इस बुक में जो है वो गिवन है, जैसे जैसे मतलब रिटर्न है इस बुक में, सेम जो है दुष्यंत सर एक्सप्लेन करेंगे। जैसे लेक्चर 1 2 तो उस बुक में भी लिखा है कि जैसे यहाँ पे देख सकते हैं सारे चैप्टर्स। और एक्स्ट्रा शूट मतलब जो सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं वो तीसरे डीवीडी में जो एक्सप्लेन किए गए हैं। हम डीवीडी को भी देखेंगे बट पहले जो इसको देखते हैं, हाइड्रोकार्बन लेक्चर फर्स्ट, अल्केन, अल्काइन, अल्काइन, बेंजीन, सारी चीज़ें इसमें गिवन। तो ऐसी बुक है। फिर ये अल्कोहल ईथर, सेकंड बुक में सारे पार्ट आपको मिल जाएंगे ऑर्गेनिक के, मतलब जितने भी चैप्टर्स हैं। ये रही डीवीडी। जैसा आपको पता होगा इसमें आपको 3 डीवीडीज़ मिलती है, एक बुक 1 के लिए, एक बुक 2 के लिए, और तीसरी डीवीडी जो है जिसमें सारे जो है हाई लेवल के क्वेश्चन या फिर जो एक्स्ट्रा शूट कहते हैं दुष्यंत से, उनको एक्सप्लेन किया गया है। सो इसको भी एक बार देख लेते। ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स, नीट एम्स और स्टेट के पीएमटी के लिए, हालांकि वो अभी नहीं रही, अब सिर्फ नीट है। ये रही 3 डीवीडीज़, पार्ट 1, पार्ट 2 और ये एक्स्ट्रा शूट वाली डीवीडी यहाँ पे। तो ये रही 3 डीवीडीज़ गाइस, और दिस इज़ ऑल अबाउट दिस वीडियो एंड आई होप आपको ये थोड़ी हेल्पफुल रही होगी।
अगर आपको इस बुक से रिलेटेड कोई क्यूरी है या फिर कोई क्वेश्चन है कि भाई कैसे ये सारी चीज़ें, तो आप मुझको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। दिस इज़ ऑर्गेनिक फॉर डॉक्टर्स बाय इंजीनियर दुष्यंत कुमार सर। सो अगेन आई थिंक ये मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।